नमस्ते दोस्तों, आज मैं आ गया हूँ वृंदावन राधा कृष्ण जी के दर्शन करने। एनर्जी फील हो रही है बॉस, और मैं भी रेडी हूँ स्पिरिचुअल व्लॉग बाबलू स्टाइल। अरे वाह, जैसे ही मैंने ये गेट पार किया ना, एकदम अलग वाइब आ गई भाई। हर तरफ राधे राधे की गूंज। दोस्तों, वृंदावन आए और लस्सी ना पी, ये तो जैसे मथुरा जाके पेड़ा ना खाना। मलाई इतनी मोटी कि चम्मच सीधी खड़ी हो जाए। चलिए अब चलते हैं। बाबा जी, नाम जप करने के क्या फायदे हैं? नाम क्या करता है? पूर्व जन्म के जितने हमारे पाप हैं पहले उनको नष्ट करता है, फिर पाप जहाँ से प्रकट होते हैं उस पाप प्रवृत्ति को नष्ट करता है, हृदय को निर्मल करता है। तो आइए और मेरे साथ प्रेम से कहिए राधे राधे राधे।